ये हमारी वैक्यूम लीकेज टेस्टिंग मशीन है। इसमें हम लोग हमारे यहाँ जो भी पाउचिंग जॉब रहते हैं या जो भी लैमिनेट रहता है उसमें पाउच का वैक्यूम टेस्ट करते हैं। पाउच कितने वैक्यूम प्रेशर सस्टेन कर सकता है। अभी हम इस लैमिनेट का पाउच बनाएंगे और इसका वैक्यूम टेस्ट करेंगे। पाउच बनाने के लिए हमें एक सैंपल लगेगा जो अभी हम कट कर ले रहे हैं। इसके बाद हम हीट सीलिंग मशीन के थ्रू हम इस सैंपल का पाउच बनाएंगे। अभी ये जो हम पाउच बनाए थे इसका वैक्यूम टेस्ट करने के लिए ये पाउच हम इस वैक्यूम चैम्बर में हम इसको डाल लेंगे। अभी हम अपना पाउच इस वैक्यूम चैम्बर में डाल दिए हैं। इसके बाद हम मशीन स्टार्ट करेंगे जो वैक्यूम क्रिएट करेगा इसमें। अभी हम यहाँ से वैक्यूम क्रिएट करना स्टार्ट कर रहे हैं। अभी ये देखिए वैक्यूम क्रिएट होना स्टार्ट हो गया है। वैक्यूम प्रेशर बनना स्टार्ट हो गया है। अभी हमारा 400 mmHg वैक्यूम क्रिएट हो चुका है। अभी इस पर हम लोग 1 मिनट के लिए अपना पाउच स्टडी रखेंगे। अभी हमारा पाउच ये 400 mmHg प्रेशर पर वैक्यूम प्रेशर पे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आई है। पाउच हमारा ओके है।